इसके साथ साथ जो सिपह सलार हैं पाकिस्तान की फ़ौज के, उनकी एक अनवेवरिंग रिज़ॉल्व है, पाकिस्तान के अफसरान का, सिपाहियों का अनवेवरिंग रिज़ॉल्व है कि इस दहशत गर्दी का ख़ात्मा हर सूरत करके दम लेंगे। मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर पूरी कौम यकसू है और इसमें कोई दो राय नहीं है। बलूचिस्तान में इस वक्त जो दहशतगर्द कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, उनका वाहिद मकसद ये है कि पाकिस्तान के अंदर खलफशार पैदा किया जाए और पाकिस्तान की यह हुकूमत सूबाई हुकूमतों के साथ मिलकर जो चैलेंजेस है उनको अबूर करके पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए जो हम इक़दामात उठा रहे हैं, तमाम तर मुश्किलात के बावजूद उसमें रखना डाला जाए और उसको रोका जाए। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो उनके ये मज़मूम इरादे नाकाम होंगे और ख़ाक में मिल जाएंगे। शर्त अव्वल ये है कि हमें अपने दुश्मनों को पहचानना होगा, उनकी जो मज़मूम इरादे हैं उनको शिकस्त देने के लिए यकजा होना होगा और मुकम्मल यकजहती का इज़हार करना होगा। मैं समझता हूँ कि हमें इस लम्हे मुकम्मल पुख्ता इरादे के साथ आगे बढ़ना है। किसी किस्म की कमज़ोरी और किसी किस्म का ज़ौफ़ का सवाल नहीं पैदा होता और बलूचिस्तान में वो लोग जो पाकिस्तानी सोच रखते हैं, वो लोग जो पाकिस्तान के आइन और झंडे को तस्लीम करते हैं, मैं समझता हूँ कि उनके साथ बातचीत के दरवाज़े हर वक्त खुले हैं। लेकिन जो इस आड़ में कि दोस्त मां दुश्मन, उनके साथ ना कोई बातचीत हो सकती है, ना उनके साथ कोई किस्म का नरम रवैया अख्तियार किया जा सकता है। ये वाज़ेह पैगाम है, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि कल के वाक़यात यकीनन सब के लिए लम्हा फ़िक्रिया हैं, लेकिन इंशाअल्लाह हम मिलकर इन मुश्किलात को, इन चैलेंजेस को अबूर करेंगे और पाकिस्तान ज़रूर अपना मुकाम हासिल करेगा। मैं फिर ये कहना चाहता हूँ कि दहशतगर्दों के लिए कोई जगह नहीं है। इंशाअल्लाह कुछ हो जाए, उनका इंशाअल्लाह इस मुल्क में मुकम्मल ख़ात्मा होगा। और जो लोग डायलॉग पे यकीन रखते हैं, पाकिस्तानी सब्ज़ हिलाली झंडे को सरबुलंद होना देखना चाहते हैं, आइन पर मुकम्मल उनका यकीन है, तो उनके साथ यकीनन हर वक्त बातचीत के दरवाज़े खुले हैं। इस हवाले से मैं बहुत जल्द बलूचिस्तान का इंशाअल्लाह दौरा करूँगा। वहाँ पर इंशाअल्लाह हम एक मुकम्मल एक जामे वहाँ पर हम बातचीत करेंगे, इस सारी सूरत हाल का जायज़ा लेंगे और फिर फिलफौर इक़दामात का फ़ैसला करेंगे।